एवरीवन, आज हम बनाएंगे पान के पत्तों का काढ़ा। सर्दी, जुकाम, खांसी सभी में राहत मिलता है इस काढ़ा को पीने से। आप बच्चों बड़ों सभी को दे सकते हैं। इस काढ़ा को बना के आप 2-3 रोज के लिए रख भी सकते हैं। जब काढ़ा पीना हो या किसी को देना हो, छोटे बच्चों को हल्का गुनगुना करके 2 चम्मच पिला सकते हैं। या तो फिर बहुत बच्चे छोटे हैं तो उन्हें डॉक्टर की सलाह से दीजिए, और बड़े लोग हैं तो छोटे कप से आधा कप सुबह शाम दे सकते हैं। हल्का गुनगुना जिस तरह से हम चाय पीते हैं, इसी तरह से 1-2 बार पीने से ही इसका फायदा आपको समझ में आएगा। तो ये पान के पत्ते बहुत काम की चीज़ है। इसे लोग मीठा पान भी खाते हैं, जर्दा वाला भी खाते हैं, सादा पान भी खाते हैं। लेकिन आज हम बताएंगे कि काढ़ा कैसे बनाएं और कितना फायदा करता है। तो 2 पत्ता हम पान ले लिए हैं, जो कि पान की दुकान पे बहुत आसानी से मिल जाता है। इस पान की जितनी तारीफ की जाए उतना कम है। शादी ब्याह में अक्सर पान लोग रखते हैं, गेस्ट को देते हैं। बहुत लोग की आदत होती है लगातार पान खाने की, कभी कभी कहते हैं पान खाने से दांत में दर्द रहता है। तो इन पत्तों को हम धो लिए हैं आज से, क्योंकि पान के पत्ते में बहुत ज़्यादा अगर लगा है तो साफ हो जाता है। ऊपर से इसे ये जो डंठल वाला है, इस तरह से हम इसे तोड़ेंगे, छिकने से भी निकालेंगे, और इस तरह से साफ करते हैं। दो गिलास पानी पैन में डाल देंगे, गैस को चालू कर देंगे, पानी को गर्म होने देंगे। और बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं डालना है इस रेमेडी को बनाने के लिए। आधा चम्मच नमक डाल देंगे, अजवाइन आधा चम्मच डालेंगे, क्योंकि सर्दी से बहुत राहत देता है अजवाइन। हल्दी पाउडर 1/4 चम्मच डालेंगे। ये तो हर खाने में अक्सर इस्तेमाल किया जाता है, सब्जियों में इस्तेमाल किया जाता है। अब जो टूटे हुए पान के पत्ते हैं इसे भी डाल देंगे। इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और इन सब चीज़ों को उबलने का इंतज़ार करेंगे। बहुत समय नहीं लेता है, ये नुस्खा बहुत जल्द बनकर तैयार हो जाता है। तो देखिए सभी चीज़ों के साथ पानी अच्छे से उबल रहा है। अब गैस का फ्लेम लो कर देंगे, 10 मिनट तक ढककर इसे पकने देंगे। काढ़ा इतना बचे कि 2 गिलास से 1 गिलास हो जाए। इसको पकते हुए 10 मिनट हो गया है। देखिए 1 गिलास ये काढ़ा बचा हुआ है। जब इसका ढक्कन हटाए हैं तो पान का खुशबू बहुत अच्छा आने लगा है। अजवाइन का भी फ्लेवर इसमें अरक जो होता है उतर गया है। तो मतलब झटपट ये काढ़ा बनकर तैयार हो गया है। पहले के लोग घरेलू नुस्खे को ही अक्सर इस्तेमाल करते थे, डॉक्टरों की झंझट से बचे रहते थे। तो पहले घर के नुस्खे को अगर इस्तेमाल कर ले, फ़ायदा समझ में आए, तो डॉक्टर यहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत लोगों को सूट करता है घरेलू नुस्खा, बहुत लोगों को नहीं फ़ायदा करता है। तो 1-2 बार बना के पिएंगे तो ही आपको बहुत फ़ायदा समझ में आने लगेगा। तो क्वांटिटी का ध्यान दें कि छोटे बच्चों को सुबह शाम 2-2 चम्मच देना है छोटे चम्मच से। तो इस तरह से सर्दी जुकाम से बचने के लिए काढ़ा आप भी बनाए इस्तेमाल करिए। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक शेयर कमेंट करिए। थैंक यू वॉचिंग फॉर दिस वीडियो।